सो वेलकम गाइस, वेलकम वंस अगेन टू माय चैनल S5 बजरंगबली। जैसे कि मैंने पहले बोला था, मेरा जो यूट्यूब चैनल है वो टोटली गेमिंग चैनल नहीं होगा। डिफरेंट टाइप्स ऑफ ट्रैवलिंग, फूडिंग एंड गेमिंग का ही होगा। ऑल ओवर टोटल जो भी करता हूँ लाइफ में वो सब डालता रहूँगा। अभी हम लोग आए हैं थोड़ा टूर पे भालुकपोंग अरुणाचल पे, थोड़ा रिवर राफ्टिंग करेंगे, ट्रैकिंग करेंगे। आप लोग देख लीजिए ये रूम पहले। ओ बसंत साइड साइड उधर। ये रहा डोर का एंट्रेंस। डोर से आते ही यहाँ पे कॉटेज है, रिजॉर्ट या होटल नहीं, सब वुडन वुडन पीस बोर्ड का बना हुआ है। नीचे भी वुड है, फ्लोर भी वुड है। 2 बिस्तर लगाया हुआ है। हम 5 जन आया हुए हैं। 3 रूम लिया हुआ है, 2 जन करके सेट हो जाएंगे एक रूम पे। 2 बिस्तर लगा हुआ है। ऊपर भी ये बम्बू का जो बना होता है सीलिंग, वो सब लगा हुआ है, देख लीजिए। लेकिन मुझे एक चीज का थोड़ा मन में थोड़ा डर है। ये विंडो कांच का बना हुआ है, रात में एलिफेंट वगैरह निकलता है, लेकिन डर नहीं। कोई बात नहीं, इलेक्ट्रिक फेंसिंग है। आप लोग को एक बार वॉशरूम वार्डरोब भी देखो, वुडन का। रुको, वार्डरोब भी देखो, ये वुडन का बना हुआ है। वॉशरूम दिखाता हूँ। वॉशरूम ये देखो, ये चीज देखो, खंबा जो ये कॉटेज को सपोर्ट करता है, खंबा है। ब्लॉगिंग कर रहा है ये रहा वॉशरूम। देख सकते हो जैसे कि पूरा मने विलेज टाइप का, पूरा बाम्बू जो होता है उससे बना हुआ है। ऊपर टीन है, लेकिन वॉशरूम बहुत बढ़िया है, बड़ा है। वेस्टर्न टॉयलेट्स, यहाँ पे बेसिन, आईना भी दिया हुआ है। और ये मेरा दोस्त, मेरा भाई सतीश प्रसाद, हाय। मेरा फटा हुआ है पूरा, क्योंकि रिवर राफ्टिंग के बाद हम लोग ट्रैकिंग पे भी जाएंगे। बोला भालू दिख जाएगा, टाइगर भी है। और ये देखिए हम लोग का बॉनफायर रेडी है। बाहर बॉनफायर रेडी है। यहाँ पे बैठ के हम लोग थोड़ा अड्डा गप्पे सप्पे मारेंगे। और ये रहा मेरा और एक भाई मिस्टर राहुल दास, ये बजट का लिस्ट बना रहा है। राहुल हाय बोल दो। ये लिस्ट बनाने में व्यस्त है, कहाँ पे क्या खर्चा चला गया। पूरा एक्सपेंडिचर मैं अकेले कर रहा। ओके, पूरा फाइनेंसर में। ओके ये लोग मुफ्त की रोटियां तोड़। थैंक यू। और बॉस का आ गया मेरा। बोन फायर का दिखाता हूँ। खुला मैदान है, नेशनल पार्क है पास में, टाइगर रिजर्व है। और देख सकते हैं यहाँ पे बॉन फायर का अरेंजमेंट किया हुआ है, जहाँ पे हम लोग बैठ के थोड़ा ठंड की टाइम पे थोड़ा शरीर को गर्माहट का महसूस करेंगे। यहाँ का लोकल गाइड भी है। बॉन फायर का अरेंजमेंट हो चुका है, टेबल लग चुका है, चेयर भी आ चुका है। हम लोग निकले थे दोपहर को 3 बजे, अभी पहुंचा रात को, अभी शायद 8 बज गया। चेयर वेयर लगा दिया भाई साहब ने। यह पूरा फॉरेस्ट एरिया है, तो यहाँ पे बिल्डिंग अलाउड नहीं है, बोला कॉटेज ही है। यहाँ पे 3 कॉटेज लिया हुआ है। वो वाला पे मैं और मेरा और एक भाई, यहाँ पे और एक 2 बंदा, और यहाँ पे और एक हमारा बॉस भी आया हुआ है ऑफिस का। ये सर चेंज कर रहा है क्या? ठीक है, अभी सर को बाद में दिखाते हैं, हमारे बॉस को चेंज कर रहा है। बाद में मिलते हैं गाइस, बॉनफायर पे जब बैठेंगे फिर से रिकॉर्डिंग चालू होगा। जो करता जाऊंगा वो सब रिकॉर्ड करता रहूंगा। एंड थैंक यू फॉर ऑल योर सपोर्ट एंड ऑल ऑफ माय सब्सक्राइबर। थैंक्स टू ऑल। वीडियो को पसंद है तो लाइक, शेयर, कमेंट जरूर कीजिएगा। और कल, आज बॉनफायर दिखा के कल सुबह को निकलने के टाइम पे गाड़ी आएगा हमें लेने, रिवर राफ्टिंग करेंगे, वो सब रिकॉर्ड करूंगा, देख लीजिएगा। अब तक के लिए गुड बाय, हस्ता ला विस्ता। नहीं हो रहा। क्या हो गया? चल रहा है? हाँ चल रहा है। अच्छा, तो फिर मुद्दे की बात ये है। ओके, मुफ्त की रोटियां तोड़ रहे हो, ओके। बदले में क्या दोगे बताओ। तो गाइस, जैसे मैंने बोला था, हम लोग बैठे यहाँ पे, पास में बॉनफायर है, बॉनफायर का मजा ले रहे हैं। सारे भाई लोग यहाँ पे बैठे हैं। मैंने बोल क्या है उसको, साथ में ड्रिंक्स पे चाय पी रहे हैं विद
दिखाई नहीं देगा। ड्रिंक्स पी रहे हैं चाय के साथ, हमारा बड़ा बेटा है ना सर, पोर्क फ्राई, नट्स वगैरह। हमारा बड़ा बेटा को सर ये तो मिलते हैं डिनर के टाइम पे, और कल सुबह को फिर से अपडेट दूंगा। अब तक के लिए बाय बाय। वो एडवेंचर है। छोड़ के आया रोटी निकालो। सो गाइस, जैसा मैंने बोला था डिनर के टाइम पे अपडेट करूंगा। तो हम लोग यहाँ पे डिनर करने वाले हैं, सभी भाई लोग यहाँ पर है। अभी तो बीच में रख देता है ना। डिनर का आइटम देखिए, यहाँ पे पापड़ है। जिसको लेना है वो ले लेना। हाँ बीच में रख देगा। सतीश भाई थोड़ा हट जाओ, लाइट आने दो। यहाँ पे Yes. चिकन है, दिस वन इज चिकन, राइस, राइस, दाल, पापड़, और ये हमारा भाई सब सर्व कर रहे हैं। राहुल रोटी एंड प्याज, हमारा बॉस नींबू আছে না? जो गाइस, खाना कैसा लगा उसका भी बोलना। नेक्स्ट जैसा लगेगा वैसे ही अपडेट देना। इसके बाद हम बताते हैं। जैसा खाना होगा वैसे ही बताना। स्मेल तो बढ़िया आ रहा है, बढ़िया ही होगा खाना। सिंगल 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 रोटी, एक रोटी। या अभी डिनर का टाइम ही आज के लिए लास्ट अपडेट है। उसके बाद कल सुबह ही अपडेट देंगे। पापड़ ले लो राहुल, ये आपको एक रोटी रख देगा। रोटी नहीं चाहिए भाई। नहीं चाहिए। ओ रोटी भी है भाई, रोटी भी है यहाँ पे, रोटी भी दिया हुआ है, पापड़ दिया हुआ है। मैं तो खाने वाला हूँ बिल्कुल राइस, पापड़, चिकन और दाल, और हरी मिर्च बिल्कुल लेने वाला हूँ। बिल्कुल क्यों लेने वाला? बिल्कुल तो लेने वाला हूँ, और आई विल नो गिव। सो हस्ता ला विस्ता गाइस, सी यू टुमारो। क्यों भाई आस्था? तो गाइस मैंने ले लिया यहाँ पे राइस, मसाला वाला पापड़, चिकन ले लिया, नॉर्मल पापड़ है। कांदा ले लिया रो, तो बोलो और दाल ले लिया नींबू वाला, और बाकी हम सब खा रहे हैं। कल अपडेट देते हैं। सो गाइस, थैंक यू फॉर वाचिंग माय वीडियो। डे 1 यहाँ पे ख़त्म हो चुका है। डे 2 में जल्दी अपलोड करने वाला हूँ मेरा चैनल S5 बजरंगबली पे। प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर एंड ऑफ कोर्स सब्सक्राइब माय चैनल S5 बजरंगबली। सी यू ऑल एट डे 2।